दोस्तों यह लड़का सेव खा रहा होता है, लेकिन उसे सेव खराब लगता है। तभी वो अपने बड़े भाई के पास जाकर सेव को फोड़ देता है और कहता है मेरे लिए कुछ बना कर दो वरना समझ लेना। ये सब छोटे भाई की हरकतें देखकर उसे बहुत बुरा लगता है। ऐसे में उसे कुछ बनाकर देना चाहता था जिससे कि वह देखते ही खुश हो जाए। सबसे पहले एक सुंदर सा लकड़ी का टुकड़ा लेता है और उस पर पहले तो सीधी लाइन ड्रॉ करके गोल गोल चित्र बनाना शुरू कर देता है। फिर इसके बाद लकड़ी पर असली कलाकारी करना शुरू कर देता है। दोस्तों ये लड़का कुछ तो कमाल करने वाला है, जिसे देखकर इसका छोटा भाई भी कहे वाह भैया ने तो कमाल कर दिया। दोस्तों अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपको एक लाइक ही तो करना है। दोस्तों ये लड़के ने तो अपने भाई के लिए प्यारा सा सुंदर सा एक एप्पल बना देता है, जिसके बाद वो अपने भाई को दे देता है और इसका भाई खुश